यप गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। हम लौट चुके हैं एक और नए वीडियो के साथ वापस अपने चैनल पे। तो आज हम खेलने वाले हैं एक और वेरिएगा का मैच जो कि पबजी लाइट में होने वाला है। तो फिर देखते हैं कहाँ उतरा जाए आज, नहीं पता। स्टार्ट हो गया शायद, हो तो गया था। अभी तो आवाज़ आई थी एक मुक्की की, जिसकी भी आवाज़ आई थी। आ जाना भाई। ओ भाई, कहाँ से उतारता है ये। अभी इनको रंगीला बनाते हैं। चलो, इसके पैंट पे भाई साहब जो लगाना, इसको मुझे लाल कर दिया, इसको मैं हरा करूँगा। अबे ठीक है ना, तू जा यहाँ से। हेडशॉट, हेडशॉट। तू तेरी इनसे साथ बात करके देखते हैं एक बार। हेलो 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 भाई, हेलो हेलो। अबे कहीं सुन भी रहा है। हेलो हेलो। कोई नहीं सुन रहा, छोड़, बंद कर देते हैं सब। तू तो भाई अपनी धुन में, यह कहाँ उतर रहा है ओ भाई। भाई बंदे तो आ रहे हैं। अबे ओ भाई, आराम से आराम से। अबे अबे अबे, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है रे। 4x स्कोप मिला रे। ओहो, गन मिल जाए बस कोई। ओहो ओहो भाई, ओ भाई ओ भाई। एसकेएस मिला, शॉटगन मिला। ओ भाई तो चल ना। कितना लाया होता। ओ भाई सही है स्कोप भाई, स्कोप तो सही है। मुझे मारेगा। इसको शॉटगन से फिनिश करूँगा। मिनी है इसके पास, चलो ले लेते, काम में आएगा। मिनी थी इसके पास, कोई 8x मिल जाए बस। बैंडेजेस। वहाँ से कहाँ फाइटिंग हो रही है रे। अच्छा बेटा, वहाँ पे छुपे हो, वहाँ पे छुपे हो बबुआ, वहाँ पे छुपे हो। कोई ऑटो गन नहीं है ना मेरे पास, वरना तो चलो फेंक के ही देखते हैं एक। अरे यार, यहीं पे फट गया। वो रहा कोई आ रहा है पीछे। हाँ, वेक्टर चलेगा, वेक्टर चलेगा अपन को। अबे दौड़ेगा वेक्टर, अबे उजी तो दौड़ेगा यार, उजी तो कतई दौड़ेगा। फ्लैश लाइट, अबे तू रुक जाना, मुझे भी तो कुछ लूटने दे। स्वेड ऑफ कौन ले रहा है। उजी तो भाई दौड़ेगा यार। सही है, उजी मिल गया अपन को। उस घर में वो बंदा था, अभी उसको पुश करना पड़ेगा।
आ रहा हूँ आ रहा हूँ। अबे रुक जा अब तो रुक जा। चल ले। बीस से अच्छा मैं ना चला लूँ। बंदा बंदा बंदा। अबे ना तू मुझे किल लेने देगा ना खुद किल करेगा। वैसे बंदा है कहाँ? छोड़। वे नहीं मिलेगा तो मेरी गलती। थॉमसन मिल जाए कैसे भी करके। ओ भाई सही है। यही तो चाहिए था। टॉमी चाहिए थी मुझे तो मैं टॉमी से। यहाँ पे क्या है? कुछ है शायद यार। अच्छा कुछ भी नहीं है वो। मुझे ज़्यादा करने लगा है आज। कौन मर रहा है? वहाँ पे चल के देखते हैं चलो। कहाँ है? वो मेरा चाइनीज में क्यों आ रहा है वो? छोड़ यार। एक एम की बुलेट्स हैं भी इसके पास। यूएमपी की कोई ज़रूरत नहीं है। M762 ले लेते हैं चलो। वैसे मेरे पास नीचे तो और गोलियां है ही। मैं रिस्क नहीं लूँगा। हाँ अब चल। एक मिनट इसके पास गोलियां थी ना। अबे नीचे हो। अबे रुक जाओ मेरे लिए। मत रुको फिर। बे वही तो बोल रहा था रुक जा। अबे रुक जा। हाँ वेट वेट फॉर मी वे। तब से तो बोल रहा हूँ फॉलो। चल वन के पास चल। अबे वन के पास चल। हाँ चल वन के पास। वन नॉकड आउट हो गया है। सिक्स को मुझे चाहिए। माइला।
चिकन डिनर हो गया, चिकन डिनर हो गया। देखिए हम्म। अच्छे बचा है, हाँ इंडियन हो गया ना बच्चे। एक ही बचा है बस, एक ही बचा है बस। चलो हो गया। पता है ना, वो जोन से मैं मर गया, वो रेड है जो नंबर वो जोन जोन से मैं मर गया। बताओ कौन ये है यार। नहीं होगा नहीं। जावा जा मैं देख कहाँ तक थी। कल दिव्य लगातार गाइस शायद आपको वीडियो अच्छी लगी हो, बहुत इंटेंस गेम था। लास्ट बंदा जोन से मर गया। ओ भाई अजीब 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 कतई अजीब। ओ भाई ओके ना, तुम पहले आओ। हाँ